अस्सलाम वालेकुम गाइस। एक्टिवा थ्री का हमने गेयर बॉक्स खोलाएगा। गेयर बॉक्स में आप देख सकते हो ये फेक की हमने बेरिंग नहीं लिया, फेक बेरिंग डबल जेट की बेरिंग है। ये ऑयल सील भी नया डाला। ये क्या है कि ये बेरिंग पूरी ख़राब हो चुकी थी। बेरिंग पूरी टूट चुकी है। देखो पूरी बेरिंग ख़राब हो चुकी है गेयर के चक्कर। ये गाड़ी सर्विस में आई थी, मगर क्या है कि गेयर बॉक्स की बेरिंग ख़राब होने की वजह से गेयर बॉक्स की बेरिंग भी चेंज कर दी हमने।